नमस्ते। चलिए आज बनाते हैं चटपटी हरे लहसुन की चटनी। ये बनाने में इजी, खाने में टेस्टी और स्टोर करके अगर रखें तो महीने भर आराम से चल जाएगी। तो चलिए बनाते हैं झटपट और बिल्कुल इजी तरीके से। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे हर नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके।